सो आई एम नॉट गेट कीपिंग एनी मोर यू गाइज. मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है. व्हाट वी कैन क्रिएट इज लाइक नथिंग एल्स. ओह वाओ. Guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another video. For today's video, we are making my birthday outfit from scratch, and this is going to be an iconic outfit from scratch. Not just because it's my 25th birthday, but also because on my birthday we have launched the Pack X Zara Beyond Dreams collection. Finally, I can say this to the camera. It's feeling unreal because up till I've been gatekeeping this for a year and a half, but finally I can say it. And we need to make an outfit which is appropriate for the launch. You know, initially हम ये लॉन्च नवंबर में करने वाले थे, बट वी कुडंट मीट लाइक प्रोडक्शन टाइमलाइंस, स्पेशली बिकॉज ऑफ द पैकेजिंग. बिकॉज ये पैकेजिंग जो है होलोग्राफिक फैंटम फिनिश, इट टुक अ लिटिल लॉन्गर, स्पेशली ऑन द ड्यूई मिस्ट का बॉटल. एंड देन द ब्रांड वाज लुकिंग एट लॉन्चिंग इन फेब्रुअरी ड्यूरिंग वैलेंटाइन, बट दैट्स व्हेन आई वाज लाइक, यू नो, इफ वी कैन डू फेब, कैन वी डू लाइक जस्ट एक हफ्ता पहले, बिकॉज माय बर्थडे इज इन द लास्ट वीक ऑफ जन, एंड वील पॉसिबली बी एबल टू मेक इट फॉर माय बर्थडे. एंड आई न्यू इन माय हेड दैट आई एम सॉर्ट ऑफ सैक्रिफाइसिंग माय बर्थडे टू बी वर्किंग ऑन माय बर्थडे इज ट्रिकी, बट also this is so special, so special. Like it's always going to be remembered that I could launch a makeup line with a beauty brand on my 25th birthday, and not a lot of people have the privilege to say that. So I felt very privileged that, you know, if we can do it for my birthday. And then this idea to throw me a birthday party and launch event saath mein was fully the Pack team's idea, that they were like, if you're launching on your birthday, let's do this, and ever since then I was like, oh my god, yes, let's do it. So it's been a very exciting affair so far, and no outfit I am seeing has been matching the expectation I have in my head. I don't know what I'm expecting to look like. I want to look like the Dewey Mist bottle. Like, that's my vision. I know it's a Sangeet outfit from scratch. I was telling you all ki meko IFA ki trophy jaisa taiyar hoke jana hai. Waisa in this Pack X Zara launch event, which is also my birthday party, I want to look like my Dewey Mist ka packaging, you know. So this is the main thing jisko itna time laga, this phantom holographic finish jo aapko dikh raha hai na, this shiny cap also. Jab aap in person dekhoge na, to you will actually be able to appreciate it the best, because this has like tiny specks of glitter and it's got this beautiful holographic finish on it. So all in all, mujhe aisa taiyar hoke jana hai, because overall Pack Cosmetics as a brand has a black aesthetic. So sabhi log black pehen ke aane wale hai, from the brand team, from my team, and even on the invites we've mentioned dress code to be black. Initially even I was thinking I'll dress black because I love black as a color, but then I was like, you know what, I'll see ki agar mujhe ye color ka fabric milana to maza aa jayegi. We've been trying to source an outfit from designers and brands also, and even though इतने सारे अच्छे ऑप्शंस आ रहे हैं, मुझे कुछ भी इतना अच्छा नहीं लग रहा है. लाइक इट्स जस्ट नॉट गिविंग लाइक आई वांट इट टू गिव. यू नो, आई ऑलवेज से दिस इन माय आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच वीडियोस, आई एम टॉल एंड आई एम अ वेरी वियर्ड साइज लाइक दैट, बिकॉज आई एम अ मिड प्लस साइज इन सम वेज. लाइक आई एम अ मीडियम लार्ज ऊपर, आई एम एन एक्स्ट्रा लार्ज नीचे, प्लस आई एम 5'11". सो द आउटफिट रियली हैज टू फॉल ब्यूटिफुली हाइट वाइज एंड फ्लेयर वाइज एंड एवरीथिंग. और जब तुम ब्रांड से लो ना, बहुत बार तुमको वो फिटिंग और वो कस्टमाइजेशन नहीं मिलेगा. लाइक वेरी फ्यू ब्रांड्स customize and send me my outfits. So I thought, you know what, we make outfits from scratch really beautifully. Let's give it a shot. Let's try to see a fabric that matches the Dewey Mist ka bottle and our whole theme packaging, so that I can actually look like my collection on my birthday, and it really like stands out also in the crowd. So that's the vision that we have. These are couple of like inspo photos jo main idhar dalungi. Gown is what I have in mind, not a quad set, not a blazer set, a gown is what I'm thinking, like very feminine and nicely hugging my curves and all. To ye sare inspos hai abhi. Pehle fabric ke liye jaate hain. I've told Azhar also to come to a glance jo hum ja rahe hain. Maine glance mein thode fabrics dekh rahi thi jab main Sangeet ka outfit banayi thi, tabhi I was looking at fabrics and I was like, you know what, this is exactly like a collection. So there are couple of things I have in mind. Only once we see the fabric, apne ko exact andaaza aayega ki hum kya bana sakte hain. So let's go fabric shopping and actually make the decision. Definitely not gatekeeping anymore, that I have got my Pack X Zara Turkish Delight on my cheeks. It's looking so pretty. I can finally tell y'all, you guys, I can finally tell y'all, this is my Dewy Liquid Blush in Turkish Delight. So pretty on my cheeks. It's like I've placed it idhar, like only like one drop, and that's how much it blends out so beautifully. So pigmented and so dewy looking. No highlighter at all on my face. Aur lipstick ke liye I have mixed two lipsticks. The first one is the Pax Timeless Matte Lipstick in the shade Rose Tea. This is a little rosy pinky nude color and looks great by itself, but I wanted a little bit of that brown finish, so I mixed Rufa Beauty Key Dawn Fantasy, and this is more creamy in texture. So overall it made for this beautiful
beautiful soft matte brownish pink and this color is looking so stunning. So I'm not gatekeeping anymore, you guys. I can tell you all everything. I can actually put links in the description and tell you all go shop now, because this is the blush of my dreams. Like, it is everything. And this is long wearing, you guys. You're gonna see. I don't know, main pura din aap log ke sath vlog mein nahi rahungi because upon fabric shopping ke baad juda ho jayenge is vlog mein. But whenever you get your hands in it, you'll realize that this blush is super long wearing as opposed to any blush I've ever tried. Exactly, this is the fabric. This is the holographic dewy mist, hai na? This is phantom. These three. Gown banane ka sir. Isme banega. But pura isme banana hai. Side mein organza laga hai. Tissue milega, tissue ka kapda. Tissue aur organza dono chalega. But waisa wo holographic hai. This is really pretty, na? 995. Kya? लेदर से सुन रही, ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा। क्यों? इनफैक्ट बॉडी हगिंग चाहिए मेरे को, वो शेप वर्रा पर आना चाहिए। नहीं बैठेगा लेदर है इसका। ये सब है, सब लेदर है। पर गाउन इसमें बैठना चाहिए ना सर। लेदर मटेरियल में नहीं बैठेगा। एक सिलाई मारो, दूसरा खोलो, फिर वो इसके अंदर ठीक से। यही सोच के कि मेरी जो पैकेजिंग है प्रोडक्ट की वो ये ही है, जैसे होलोग्राफिक फिनिश पूरा सिकल हो गया। जो तुमको हाँ वाइट भेजी हूँ ना, वो खाली शेप के लिए, वो उसके ऊपर अपन ऑफ शोल्डर में जो ये पोर्शन है और पीछे का ट्रेल है वो अपन ऐसे कपड़े में लेंगे, वैसा मैंने सोचा, समझे तुम? मतलब पूरा बॉडी अपन वाइट कपड़े में बना है, एकदम बॉडी हगिंग, और फिर ये डिटेलिंग इसके साथ करें, वो कर सकते हो। ये जो है अंदर का और ये घेरा जो है इसमें रखना है, इसमें अपन वाइट करें जो तुमको बॉडी हगिंग में बैठेगा ये, और ये स्लीव्स ऑफ शोल्डर और जो ट्रेल है वो अपन इसमें करें। और ये ऑर्गेन्जा में ये फिनिश आएगा क्या, होलोग्राफिक टिश्यू या ऑर्गेन्जा में? हाँ, मेरे को होलोग्राफिक चाहिए, या तो ऐसे या तो इसमें आपको क्या क्या ट्रेल नहीं चाहिए, ऑफ शोल्डर ऐसे ही चाहिए, थोड़ा गैदर्स के साथ। दोबारा खोलना नहीं होगा क्योंकि अगर लूज साइड हुआ ना पूरे, जैसे तुम बनाना ना माप में बराबर मारू, तो आता ही है 19-20 लूज बनाता हूँ, 19-20 नहीं 100% 100 जो बनाता हूँ लूज बनाता हूँ टाइट। भैया मत निकालो, ये मेरा कलर पैलेट है ही नहीं। ठीक है ले लो भाई, बनाते फिर उसमें थोड़ा लूज बना टाइट करके देंगे। अच्छा उसमें ले लूँ? क्योंकि भैया सिलाई पूरी दिक्कत आती है। तुम बोल रहे हो लूज बनाओगे टाइट करेंगे, वही ऑप्शन है। ये कपड़ा दिखाना, but it doesn't look as good as it looked in the display. And बहुत कम भी है। नेट है क्या? This looks a little more Indian because of. It is Indian, but I was thinking just for the bodice, like just for like that glitz and glam. If we have this on the top. I was thinking, ऐसे में white में you take the entire thing and the holographic only on the top, just the way you showed me. ऐसे में पूरा you go नीचे तक. Yes. No, this is too much. This is too much. हाँ. White में ही थोड़ा कम काम का कपड़ा दिखा. वो left से. Left वाले से हाँ चलो. This is good. This is very Catholic wedding types, नहीं लग रहा है। Bridal gown नहीं लगना चाहिए। Because it's floral. This is nice. ये इसमें बैठेगा वो gown का। The thing with such fabrics is that body hugging nature will not come. वो best किस में आएगा? मतलब पूरा body hugging shape और नीचे mermaid जैसा होना चाहिए, fish cut जैसा। ये देखो अपन ये एक्स्ट्रा नहीं करने वाले, समझे? हाँ, ये निकाल दो, मतलब नहीं सिर्फ ये हाथ का भी चाहिए कि नहीं चाहिए, ये चाहिए ना ऑफकोर्स, और नहीं तो क्या चाहिए? ड्रेप डालना और बॉडी ऐसी रखना स्लीव, तो ये ड्रेप के लिए अपन, सो दैट्स व्हाट आई एम सेइंग ना शरण, लेट्स टेक दिस अपर बॉडीज विद दिस ड्रेप बिकॉज दिस शियर का मजा विल कम इन सच अ थिंग, अंडरस्टूड? एंड देन नीचे लेट्स टेक होलोग्राफिक फॉर द बॉडी। You make you look very, very weird. No, that is bulky. Yeah.
And when you take pictures also, I believe that you will become darker because the holographic is very, you know, bright. So don't do holographic. Obviously, this, you know, still make you look subtle even if the work is there. Holographic is a very pop-out light. If light aa gaya na, we go really bad. So we ditch holographic all the way? No, I like it here that you said. Like this sheer? Huh. Not the sheer. The ruffles that you said, no. The tissue. Tissue, yeah. Tissue mein dikhaya na kapda mein ko tissue. Haan, sirf golden hai. Aisa, मल्टी कलर में फैंटम वो फिनिश में नहीं है, आता ही नहीं है क्या आपके पास? नहीं है, हमारे पास नहीं है। ये कितना रुपया मीटर है? इसका कोट तो लेके रखते ना अपने, वो गाउन के लिए कितना? 5950 भाई। क्या कम बता दिए? कोलैबोरेट। आई एनीवेज कम रेगुलरली एंड दे बिल मी फुल प्राइस ओनली जस्ट लाइक अजहर। वो ब्लैक के बाजू में, हाँ वो निकालो, दिस माइट जस्ट बी द परफेक्ट। ये देखो अजहर, ये सही है ना? दिस इज नाइस, दिस इज द ड्यूई मिस्ट का पैकेजिंग। कितने का भाई ये? 1050। हाँ, दिस इज इन बजट। इतना सस्ता दे गया आपको, इससे भी सस्ता देना चाहिए। सी दिस, दिस इज नाइस, दिस इज परफेक्ट। लाइन डालो पूरे पे, अपन ये ले सकते हो तो मस्त लुक आएगा। ये फैब्रिक अगर अपन सिर्फ इस पे ले तो मेरी स्लीव्स और ये अच्छा दिखेगा। ये वाला नॉट विद दैट, वो वाला उस पे ये अच्छा नहीं जाएगा। ये बहुत गोल्डनिश इसमें जा रहा है, ये गोल्डनिश जा रहा है। देखो कहां से गोल्डन दिख रहा है इस पे, पूरा सिल्वर और मोती है। हां राइट, बट देन आई थिंक इट ऑन दैट जस्ट पुट इट एंड सी। ये वैसे भी कम ही है। पहले आप ये ड्रेस करिए, डैम नाइस है, आई लाइक द कलर, लाइक इट्स दैट परफेक्ट शिफ्ट इज देयर। इसमें तुमको बॉडी हगिंग गाउन मिलेगा ना, जिप किधर दोगे पीछे? या आई लाइक इट। एंड देन वो दिखाओ भैया, होल्ड देयर, इसको भी ऐसा करो, इसको सिर्फ थोड़ा सा इधर, देन इज दिस टू मच, इट्स नॉट गोइंग। सी सर, इन द कलर्स अ कलर डिफरेंस। दिस इज नाइस, या देन दिस इज नाइस, दिस इज रियली प्रीटी। ये भी बराबर आएगा। ये अपन स्लीव्स पे और ऊपर वो पफ शोल्डर करने के लिए है ना, परफेक्ट। दिस इज वेरी प्रीटी, परफेक्ट। अरे वाह, और इसकी शियर स्लीव्स ना, मेरे को कर नहीं लग रहा। डबल नेट डालूंगा, डबल नेट भी नहीं डालना। चिपका हुआ काम है, टिकेगा ना? चमकी चमकी गिर रहा है इसमें से। अंदर वो चुभने के लिए बोल रहे हैं ना। कितना रुपया है ये? अंदर लाइनिंग डालना पड़ेगा। कितना रुपया है ये? जो आती है ना सोफ वाली नेट, वो 495। क्या भैया, 450? 495, 490। सोची, ठीक है, डन है, परफेक्ट हो गया। यस, ये ऊपर, ये स्लीव्स और ये पूरे गाउन में, और थोड़ा मरमेड टेल देंगे यार नीचे, उसके हिसाब से लेना बॉडी। हमने फोटो में दिखाया वो, नहीं अपने को नीचे थोड़ा सा लेना। हाँ, वो चाहिए ना वैसे एकदम। हाँ, एकदम गाउन फिटिंग, और फिर इधर जाके नी के नीचे आप ऐसा थोड़ा नी के नीचे देना और काट। दिस इज आवर मेन आउटफिट इन स्पो। They've put satin but base. इन लोग ने बेल्ट इसलिए डाला है क्योंकि इनको ये अटैच करना है। अटैच करना जॉइंट को, इसलिए डाला है। जॉइंट नहीं दिख रहा है ना वहाँ पे। ठीक है, तुम एक क्लीन जॉइंट मार। ये बहुत इम्पोर्टेंट आउटफिट है अजहर, मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है काम का। ये वाला डन करते हैं। यस, इसका क्लीन नेट दे देना। इसका कितना लगेगा तुमने? ठीक है, 4900 फैब्रिक। भैया प्लीज मेरे हिसाब से रेट करो। व्हाइट ये जो देना है फ्लैट आगे से लेके पीछे तक पूरा, सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस छह दिन लो, अच्छे से बनाओ, सातवें दिन पे ट्रायल करो। हील पहनूंगी, हील पहनूंगी, फर्स्ट टाइम में हील पहन के ऐसा नहीं था। कपड़े नहीं मिला ना इसके लिए, हमारे पास फर्स्ट टाइम। कितने की हील पहनूंगी? 3 इंच 5 3 50 इंच 50 इंच। मैं सोच कौन सा ब्रांड देता है 50 इंच? कहाँ से 50 इंच? इधर से, इधर से। एंड देन पीपल से आई एक्सेस फैब्रिक 50 इंच, दैट्स माय हाइट फ्रॉम द वेव। या क्या पन्ना है उसका बोले?
पन्ना छोटा है, जॉइंट दिखेगा क्या? एनीवेज ही इज कटिंग हियर नो, लाइन सीधी थोड़ी आएगी, ठीक है ना? इसमें कुछ अलाइनमेंट नहीं है आपका? नहीं, ये फाइनल कपड़ा है गाइज, ये हमारा डिटेल होगा ऑफ शोल्डर पे और स्लीव्स पे, ये हम 1.5 meter ले रहे हैं एंड वी आर टेकिंग दिस फैब्रिक विच इज लाइक अ लवली होलोग्राफिक फिनिश जिसपे गाउन बनेगा और अपन अंदर अस्तर डालेंगे बिकॉज ये वाला शियर तो है तो वी नीड अस्तर ऑफ कोर्स। इसमें कौन सी अस्तर ले रहे हो? ये वाली? हाँ, लाइक ऐसा प्लेन सैटन वील देख, सो इट लुक रियली नाइस। और ये कितना मीटर ले रहे हैं अपन? 5.5, 5.5, 5.5, 1.5 और इसको लगेगा नेट, तो नेट भी ले रहे 1.5। तो ये अपना फुल गाउन हो गया, नो लेस नीडेड, व्हेन यू गेट गुड फैब्रिक दैट्स एवरीथिंग। मैं आई थी वो वाले फैब्रिक से ही सोच के, ये लास्ट टाइम जब मैं संगीत के लिए गई थी तभी मुझे ये सब बहुत अच्छे लगे थे, मैं बोली कि बराबर अपनी पैकेजिंग का ही फिनिश है ये, लाइक सो परफेक्ट टू आर पैकेजिंग, बट देन अजहर डिसअप्रूव्ड इट। दिस इज आई गेट माई टेलर, बिकॉज वो जो अपन ने विजन करो आउटफिट और मटीरियल शुड सिंक। One eternity later. First round of trials, the fabric looks so good. Fudge ko jaisi bahar choda. Yes, fudge. How does mama look? The fabric, you guys, literally Dewey Mist ki water ke jaisa pura phantom hi mila hai humko. So pretty. Hua kya zip? Ho jayega ek minute jab. Haan. Yahan upar se upar pakda. Ekdam dhacha leke aaye ho sir. Ye sab silayega kaun? Do din mein event hai. Ooh, yes. अरे पहली राउंड में फिटिंग दी अजहर, क्या हो गया तुमको? बदल रहे हो 2024 में, बट आई थिंक ना ये अच्छा लग रहा है ना शेरिन? या डोंट डू एनीथिंग, इसमें कम ज्यादा कुछ मत करो। ही वाज सेइंग दैट सिंस ये पूरा पैडिंग पे लिया है करंटली, ये आपको दिख रहा है गाइस, हाँ ये पूरा पैडिंग पे लिया है और ऑफ शोल्डर में जो मैंने उनको रेफरेंस दिया था वो सिर्फ थोड़ा था, बट वी कैन स्टिल रिड्यूस इट इफ वी वांट, बट वी आर लाइकिंग हाउ दिस लुक्स, राइट? आई लाइक इट, अदरवाइज वी विल नॉट रिस्पेक्ट द फैब्रिक इनफ। आई थिंक प्लीट किया है ना पूरा इस पे, अजर मस्त लग रहा है। करंटली खाली गाउन का ऐसे ही बना है, नीचे पूरा कपड़ा छोड़ा है, फिटिंग नहीं हुई है, बट वी ऑल्सो वर्क डिटेचेबल स्लीव्स येट अगेन। ऑफ शोल्डर का आई थिंक मैजिक इज डिटेचेबल स्लीव्स। पहनो इसको कौन सा साइड किधर? ये ऊपर कितना इसमें मार्जिन नहीं छोड़ना, दिख के आएगा। मैं मार्जिन नहीं छोड़ा, पूरा काट के निकाल दूंगा। यस, इस बार जो गाउन मिलेगा आपको सबसे अलग मिलेगा, एक ही बार पहना। यस, चलेगा मेरे को एक ही बार पहनने का। इमेजिन आज ही मैं शोल्डर्स मार के आई हूँ थोड़ा शांति से। बहुत लूज है, लाइनिंग निकालना है। क्या लाइनिंग? मतलब ये जो मार्जिन दियो, सॉरी, वो निकालना है। ये इसको अटैच करना है ताकि ये ऐसा दिखे। इसको फिटिंग देना, स्लिट मारे क्या नीचे से, क्योंकि ये बहुत घेरे जैसा आ गया इसको। ये कितना कपड़ा है, हील आएगा? चलो हील इतना भी आया है, मुझे देखना है पहना। मैं सीजर लाया, मैं यही काटूंगा इसको, लेके नहीं जा पा रहा। बट नीचे से अच्छे से फिटिंग चाहिए, वो ही लू फिटिंग इज नॉट डन। बट देन इसको मर्मेंट करेंगे तो स्लिट नहीं ला पाएंगे ना, आ जाएंगे। स्लिट करना है साइड पे, आई फील लाइक इज नॉट लेवरेज हुआ, मैं लेग इज नॉट इतना सारा फैब्रिक है। दैट विल गो, या आई नो, बट इफ आई हैड अ स्लिट इट विल गिव मी दैट राइट दैट मूवमेंट व्हिच राइट नाउ इट्स अ लिटिल रिस्ट्रिक्ट। Actually, this looks like that Mister Wonder. Yeah, yeah. मैं तुमको बताओ किधर से ये इंस्पिरेशन आया था? तुमको मैं बताओ क्या लॉन्च हो रहा है? तुमने तो वो भी नहीं देखो क्या लिखा है इस पे? तो आपका नाम लिखा हुआ है। हाँ जी, बर्थडे। बर्थडे नहीं है, मेरे नाम का मेकअप लाइन आ रहा है ये ब्रांड के साथ, और ये बॉटल के जैसा मेरे को तैयार होने का मेरे बर्थडे के दिन, इसलिए मैंने आपको बोली कि ऐसा दे देखो, ये कपड़ा ऐसे ही लिया है, दिख रहा है? सो पर्टिक्यूलर आई हूँ। ये इसका फिटिंग देखो, ये जो आ रहा है ना, इट्स प्रॉपर। फिर ये फ्लेयर जो है ये अपना बाहर निकले ऐसा। अच्छा, थोड़ा और अच्छा, ओके, साइड स्लिट करना है ना, एंड देन स्लिट कर दोगे अगर देना है ये लेते? नहीं, आई डोंट लाइक फ्रंट स्लिट। फ्रंट स्लिट देना है? फ्रंट ही दूंगा, साइड नहीं। इधर बोल रहा हूं तो हां, थाई के बीच में से ना, थाई के बीच में से, वैसे नहीं, दैट थाई के बीच में से, दिस थाई के बीच में से। पहले मत काटना, पहले अपन हां ये फिटिंग करने के बाद पूरी फिनिशिंग कर दो। स्लिट लास्ट में हो सकता है ना, स्लिट जब चाहिए तो मैं कर दूंगा। हां ठीक है, स्टिचिंग इट ऑन माय बॉडी, दिस इज अ न्यू। इसमें काम करोगे? हाँ बोलो। ट्रांसपेरेंट आता ना वो, क्या
ट्रांसपेरेंट स्ट्रैपलेस पहन सकती हूँ मैं, पैडिंग हटानी है तुम्हें? पैड नहीं हटाना है, स्ट्रिप लगा देता हूँ मैं अंदर से, ट्रांसपेरेंट जो आता है ना। क्यों लगा लेना, थोड़ा सा बल्कि लग रहा है यहाँ से, ये पूरा प्रॉपर बाइक नहीं आता। अभी देखो ये ऐसा होगा तो ये प्रॉपर दिख रहा है। हाँ, okay? छोड़ो। लेकिन इसको छोड़ दे रहे थे, देखो बॉडी के हिसाब से सल नीचे गिर रहा है इसका। बट चलेगा, स्ट्रैप मत लगाओ, वो नहीं अच्छा दिखेगा। वो तो ठीक है ना, बॉडी का फैट है थोड़ा, तो वो क्रीसिंग लेगा। अभी फिटिंग इम्पोर्टेंट है, फिटिंग में कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, वो आई थिंक एक बार पूरा टोनिंग हो जाएगा, इट शुड बी फाइन। मैं नीचे जॉगर्स पहन रखी हूँ। अच्छा, मैं नीचे जॉगर्स पहन रखी हूँ, निकालू क्या? ये फिटिंग और बदलेगी, ये थोड़ा स्ट्रेचेबल लेजर कपड़ा, तुमको और अंदर लेना चाहिए। मैं अभी सिलाई मारूंगा, जितना लिया हो ना इसको काटूंगा इतना, फिर सिलाई मारूंगा। हाँ, तो ये समझ लो कि एक इंच और जाएगा अंदर। वेरी मच इन दिस फर्स्ट आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच, आई एम मेकिंग सो आराम से। ये फैब्रिक बट धागे धागे छोड़ रहे हैं, काटो ना थोड़ा सा। दिस इज प्रॉपर फज्जू, हाउ मम्मा विल वर्क? Sharon, you tell me. सीजर लेके आ रहा हूँ। इतना बड़ा ट्रेल नहीं चाहिए यार, मैं चलूंगी फिरूंगी कैसे? ट्रेल तो नहीं चाहिए, हम शादी नहीं है, ट्रेल नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए। नहीं, थोड़ू सा मतलब। हाँ, थोड़ू सा। And slit, thing would slit look good or not? I think slit we'll take a last call after the whole thing is stitched. Like this all is not hanging like this. Exactly. It's so pretty though. This fabric is my favorite. ट्रेल कितना बड़ा चाहिए आपको? ये बहुत ज्यादा ट्रेल है, बहुत ज्यादा। आगे से लेंथ? लेंथ भी थोड़ा लाइक क्वार्टर ऑफ एन इंच दिखाना है आपको? हाँ, चप्पल दिखा सकते, बहुत सुंदर चप्पल है मेरी इसके अंदर, ये वाली नहीं जो मैं खरीदी हूँ। कम फजी बेबी, कम मामा, कम हियर। लाइक हाउ डेयर यू लीव मी एंड देन कॉल मी बैक? कम, यस, गुड बॉय। अब कुछ नहीं हो सकता। दिस इज लाइक आई एम बिकम लाइक अ मैनिकिन ओनली फॉर हिम टुडे। यूजुअली स्टिचेस ऑन अ मैनिकिन, टुडे आई एम द मैनिकिन। आज मेरे एयर ड्राई हो गए बाल, कितने टाइम बाद। आई यूज द डव इंटेंस रुपए हेयर मास्क, नॉट स्पॉन्सर्ड, बट आई लव दैट हेयर मास्क। इनको क्या करूंगा, इनके बाल सेट करना है क्या? उनका हो गया कल हेयर कट। फर्ज लुक योर, यू लुक लाइक सलमान खान फ्रॉम तेरे नाम। हेलो, टेल कितना छोटा करूं? काफी छोटा करो, काफी। अभी लेंथ देख लो अपना आगे का। हाँ, लेंथ अच्छा है। हाँ, इतना तो हील दिखना चाहिए, भी जाएगा आधा इंच। हील तो दिखेगा ना। हाँ, ये वाली नहीं है, मैं नहीं, ऐसी वाली हील है, कोई भी हो। या इट्स लाइक दिस, लिटरली दिस। पीछे से कितना छोटा करूँ मैं, आप बताओगे? दिस इज इनफ, सी, लुक हियर, लेट हिम कट दैट मच, देन लेट मी सी। आप एक काम करो, मेरे को गिरना नहीं है बस, मेरा वही कंसर्न है, मेरे को कम्फर्टेबल रखो। तो हील ही मैं बहुत कम पहनती हूँ। I think I'll fall in this much also, guys. This? Oh, this you need, I think, otherwise it will not look good. तुम इसको वो करोगे ना, अभी शेप दोगे ना? शेप दूंगा, अभी ये रफली काटाऊंगा। हाँ, ओके, तो शेप दोगे तभी एकदम कम कर देना उसके साथ, यू कट, हेयर कट कर देना बस, और फिर उसके बाद उसको सिला देना। मेरे को खाली वो शेप चाहिए जैसे लाइक अ टेल, यू नो, विदाउट द ड्रामा। बट आई थिंक दिस इज प्रॉपर शेयर एंड दिस इज राइट, मेक इट यू नो, एटलीस्ट एक इंच जाएगा ना अंदर आराम से। नहीं, इतना कम नहीं चाहिए हाइट, बराबर गिर रहा है। कम चाहिए होता हाइट तो मैं रेडीमेड नहीं लेती थी, मेरी हाइट के कपड़े ही नहीं बनते। हाँ, तो इसके लिए जहाँ 4 मीटर का अदर की जरूरत होती है वहाँ 6 मीटर मंगाना पड़ता। यस यस अदर, अभी तुम इसको वो करो, फिनिशिंग दो, चल तो मैं पाऊंगी। मैं तो और भी अनकम्फर्टेबल कपड़ों में चल रही हूँ, मेरे को चलने का दिक्कत। हाँ, बस ऐसे रखो, स्लिट नहीं अच्छा दिख रहा, क्योंकि बहुत ज्यादा देयर बी टू मच हैपनिंग। हां, टू मच हैपनिंग ऑन द, यू नो, ऑलरेडी दिस इज सो मच, या टेल एंड एवरीथिंग। हां, स्लिट इज नॉट टेल्ड एक्चुअली, या एक्चुअली राइट नाउ इट्स लुकिंग बल्की cuz ये एक्स्ट्रा कपड़ा है, तो मैं एक बार वो उसको टक, और मार्जिन मत रखो, मेरे को नहीं चाहिए। इतना बस एल्बो तक, मोर देन इनफ चाहिए ना। हाँ, मतलब हाथ कुछ ऊपर नहीं होता, बैग वैग सब कर सकती हूँ। अगर मुझे केक काटने का लुक छोड़ दो, ये लुक छोड़ दो, अभी ये लुक सही करना, ऊपर का बॉडी का लुक देखो, ये नहीं अच्छा लगेगा, क्योंकि पीछे से कोई मेरा वीडियो बता रहा था कि जो ये ऊपर जाएगा तो ही, इसके बदले इसको नीचे लो ना, तो ये नहीं आवे। नीचे जाना चाहिए ना फिर इसको, ये आपको पहनते टाइम देखना पड़ेगा, हमको नहीं। जिप की वजह से वो आता है वैसा? नहीं, जिप की वजह से नहीं, ये ड्रेस की वजह से है, ये नीचे या तो जाए या तो ऊपर जाए। देखो, अगर ये ऊपर जा रहा है
पूरे सिलवटे निकल जाएंगे अगर ये इसको हम नीचे भी ले रहे हैं बट ऊपर जाएगा तो प्रॉब्लम पता है क्या है वो बहुत ज्यादा ऊपर जा रहा है तो इसको फिर नीचे ले लेता हूँ पूरा हाँ वो ज्यादा सही है कि ऊपर ज्यादा अच्छा नहीं लगेगा तुम जितना कर सकते हो सिलाई में तुम करो बाकी थोड़ा तो मेरे को दूसरे भी ड्रेसेस पहनती हूँ बिकॉज़ आई हैव अ बट हाँ एग्जैक्टली बिकॉज़ ऑफ दैट कर्व ऑफ माय बॉडी दिस इज इट हजर सही है ना Several days later. Final trial day, you guys, and has Azhar come through? Oh my God! And will be well before the event. Kya day hai, Sharon? 25th of January. And 29th ko pen. Kal se na usko bol raha. Aaj pen na. वो तो तुमको मालूम ही था कि नहीं पहनना है ना इसलिए तो तुम रात को आए ये समझ में आया कि आज नहीं पहनना हो सकता है कल पहनना रहे ये डर लग रहा था कि 12 बजे के बाद कहीं तैयार होने लगे तो फिर दिक्कत He's like now I cannot lose weight or gain weight. Like I'm very much like because I'll show you all the fitting of this outfit. Wait. Ideally हम लोग निकालो कैसे? अस्तीन पहले पहनना चाहिए था और फिर कपड़ा पहनना चाहिए था. हमने ड्रेस पहन लिया और अस्तीन अभी ऐसे adjust होके ऊपर चढ़ रही है. नीचे करो. Lenses again detachable sleeves like we did for the Sangeet outfit. Look at this fitting. Oh my. On the back that I'm doing chest press should come useful. What a fitting he's given man. Look at that stitch. मान गया तुमको मान गए ये वीडियो के बाद तो सच्ची में मान गए ये क्या 12वां आउटफिट बना रहे 13वां 13 इज द लकी नंबर बट ओह माय गॉड व्हाट पहली बार ऐसा हुआ होगा कि इतना परफेक्ट मतलब गाइस देख रहे हो लाइक वेट आई विल गिव यू मिरर व्यू और मेरी हील्स भी आ गई है आज हमने ज़ारा से ये हील्स लिए दिस हील आई वांटेड टू बाय सिंस सो लॉन्ग बट इट वाज लाइक 6000 रुपीस तो मैंने नहीं खरीदी थी पहले बट दिस ड्रेस कॉल्ड फॉर दिस हील ओके सिंस अ ईयर आई हैव बीन आईइंग दिस हील एंड आई एम सो ग्लैड ज़ारा डिडंट रिमूव इट इट लिटरली फील्स लाइक ये लेस का कपड़ा उठा के हमने ये हील के ऊपर लगा दिया लाइक इट्स सो मैची इट्स परफेक्ट I love the shape it's giving me. Look at that. I can't even like keep my hand on my waist and pose. मैं restricted हूँ मेरा range of motion इतना ही है. But that is okay. That मुझे पूरा ही चलेगा. Faju, mama looking nice. Mama looking nice. And this is my little trail. Little bit of drama on the kicking end. That's it. बैठने में देखो moment सही है. हाँ बैठने में. हाँ है सही. मतलब बैठना तो है नहीं मुझे वैसे. But सही है. I'll be fine. I'll be more than fine. ये कपड़ा तो इतना अच्छा नहीं है बीच बीच में ये निकल रहा है उसकी फिनिशिंग मैं कर दूंगी बट इट इज एग्जैक्टली लाइक हाउ वी विजुअलाइज द शिफ्ट ऑन दिस ड्रेस ओ माय गॉड क्रेजी हो गया गाइस ये वाले आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच के साथ अब तो हर बर्थडे पे आउटफिट बनाना पड़ेगा सर पर इतनी बड़ी पार्टी कौन दे रहा है Oh wow! This is your Monday wala dress. Yes. Yes. Yeah, very good, elegant. Is it my heels also? Fully matchy. This Mother India. I designed from scratch. I can start my designs too. Now I'm very confident. And see, Angelina Jolie wearing this kind of dress in one of her award sessions. Auntie. Can you please come here in the hall? Nice, very nice. Very good. Very glamorous, it's true. Yeah. Very glamorous. Not bow laga rahi hai, kidhar bow? Piche aisa bada sa bow. Achha gift to main thoda gift to. The shoes are matching so much. Yeah. Sharon got this today. Very nice. From Zara. Now to wear it on Monday. Jisko pehne isko 15 minute lage. To shimmy into it. Thanks, Azhar. What a good job you have done. लेना पहनते टाइम पहना नहीं पाएगा कोई. तो कितने बजे बुलाना पड़ेगा? 1 o'clock on 29 Jan. पहले outfit, फिर hair and makeup. इसे थोड़ा cross नहीं जा रहा है पीछे. पहनने में पहले से ही वो जो भी पहने हैं ना पहनते टाइम उसको साइड में लेना पड़ेगा. क्योंकि प्रॉपर जिप बंद करने के लिए दो आदमी चाहिए पता है इतना उसमें फिटिंग दिया है ना अच्छा ये जो मेरा इसको सेंटर में लेके देखो अंदर से ना वो पेन डालना चाहिए था कॉर्सेट मैंने डाली हूँ डाली एक और हाँ हाँ इसके बाद इतना ही है ना कलर कोड इज ब्लैक राइट
Right. So that is the brand colors. Okay. Back is black, but our collection is Phantom. Okay. So that's why I'm in Phantom. See how much thought I gave. I don't know. That's why you're looking like the packaging only. I showed her the other school. Oh, you did? Yeah, I showed her because the background is going to be baby pink and holographic. So I was like, decor tum white mat rakhna, warna meri photo kaise aayegi. Thank you very much. 3 days later. I'm almost ready, guys. But thoda sa khali iska. फिटिंग ऊपर नीचे हो रहा है सो अज़हर इज जस्ट एडजस्टिंग दैट एंड देन वील बी गुड टू गो. मुझे बहुत ही ज़्यादा एंग्जाइटी हो रही है बट आई एम ट्राइंग टू ऑल्सो वी डिडन्ट वेयर एनीथिंग फॉर थायराइड. शिट आई एम स्वेटिंग. ही इज स्वेटिंग नाउ. आई विल पुट इट नाउ. या सही है सही है बट हाउ यू विल पुट. हां हां सही है. या नीचे का तो थोड़ा हेयर फोल्ड मतलब मैंने नीचे कुछ नहीं पहना. देयर इज दिस थिंग नो यू कैन लुक लाइक दिस. हां You're standing like this now, bride in waiting, you're looking like that. Don't you agree? It looks like that on you. Even Yash said this. But he loved the outfit. It is very pretty. Yeah. He was like I told him, I want to look like the bottle. He's like the memo, you've met the memo. And like the fabric only met the memo. Yeah, the fabric is not. Abhi, I think, Sara, kuch mat kar. Wo ekdam proper lag raha hai. Yes, yes, that's just perfect. I need tights. इसी के साथ मेरा बर्थडे आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच पूरा हुआ. इतना ड्रीमी लग रहा था ना ये आउटफिट कि मेरे पैक एक सारा बियॉन्ड ड्रीम्स कलेक्शन का पूरा थीम मैच हो गया. इट वाज सुपर इजी टू जस्ट मूव अराउंड, हग माय फ्रेंड्स, एंजॉय माय पार्टी. जो विजन मेरे दिमाग में था वो पूरा ही पूरा ट्रांसलेट हो पाया ये आउटफिट में. तो मैं इतनी ज़्यादा खुश थी. माई टेलर रियली डिड हिज मैजिक विद द फिटिंग ऑन दिस आउटफिट. डेफिनेटली ये बजट में तो नहीं बना है. इट्स गॉन वेरी वेरी अबव बजट. कुछ फैब्रिक ही मुझे 14,000 का पड़ा तो उसके आगे सिलाई वगैरह करके इट्स अ वेरी एक्सपेंसिव ड्रेस ऑल टुगेदर बट टोटली टोटली वर्थ इट. आपको आउटफिट कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताना. इफ यू एंजॉयड दिस वीडियो डोंट फॉरगेट अ बिग थम्स अप. फॉर टुडेज वीडियो दिस सारा स्कोर शॉट गोस टू हितेन बंसल. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग माई चैनल. इफ यू वांट टू पार्ट नेक्स्ट वीडियो सारा स्कोर शॉट आउट यू नो व्हाट टू डू. हिट सब्सक्राइब बटन बेल आइकॉन राइट नेक्स्ट टू एंड ऑल्सो लीव कमेंट डाउन बिलो सेइंग हैशटैग सारा स्कोर एंड यू गेट अ चांस टू बी पार्ट ऑफ माई नेक्स्ट वीडियो सारा स्कोर शॉट आउट. आई विल सी यू गाइस इन अनदर वीडियो. बाय गाइस, लव यू.